सुन रे, मैं शहद हूँ, गला खराब हो या खांसी, 1 चम्मच मैं और राहत तुरंत। सुन रे, मैं अदरक हूँ, चाय में डाल दो, सर्दी और खांसी खुद भाग जाएगी। सुन रे, मैं नींबू हूँ, मेरे से विटामिन सी मिलता है और सर्दी से लड़ने की ताकत भी। सुन रे, मैं लहसुन हूँ, मुझे खाने से शरीर मजबूत बनता है और बीमारी दूर रहती है। हम सब घर के असली इलाज है रे। अगर ऐसे घरेलू नुस्खे सीखने हैं तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो।